हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बहुत ही सरल और आसान घरेलू नुस्खा लेकर आई हूँ। लहसुन के पानी पीने के फ़ायदे। तो लहसुन के पानी पीने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं। इसके पानी पीने से अगर किसी का गले में इन्फेक्शन होता है, सर्दी, नज़ला जुकाम आदि से परेशानी होती है और नाक से बार बार पानी आता है, तो यह उसमें बहुत ही सरल और आसान घरेलू नुस्खा है। इसके पानी को कैसे बनाना है तो आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगी। इससे आप लोगों को बहुत ही फ़ायदा होगा, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए। हमने 2 कलियां लेनी है और इनको हम अच्छे से छील लेंगे। लहसुनों को हमने छील लिया है। आप देख सकते हैं हमने सारी लहसुनों को छील लिया है। अब हम इसको पानी में उबालेंगे। हमने 2 गिलास पानी लेने हैं। तो देखिए हमने इस गिलास से 2 गिलास पानी लिया है। तो देख सकते हैं हम इसमें 2 गिलास पानी डालेंगे। अब इस पानी को हम अच्छे से उबाल लेना है। जब ये 1 गिलास पानी हो जाएगा तब हम इसमें 2 गिलास पानी में हमने लहसुन को अच्छे से पकाना है। अब मैं इसमें लहसुन डाल दूँगी। तो हमने इसमें लहसुन डाल दी है। अब हम इसको उबलने देते हैं। तो देख सकते हैं पानी हमारा अच्छे से खोल रहा है और जब तक ये 2 गिलास का 1 गिलास ना हो जाए तब तक हमने इसको पका के रखना है। पानी हमारा आधा हो चुका है और हमने गैस को बंद कर दिया है। अब हम इसको ठंडा होने के बाद छान लेंगे। अगर किसी के गले में इन्फेक्शन है या कफ जमा हुआ है तो उसके लिए बहुत ही असरदार उपाय है और इस पानी को दिन में 2 बार ले सकते हैं। तो अब मैं इसको ठंडा होने देती हूँ और मैं इसको छान लूँगी। और अगर यह जानकारी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक मात्रा में शेयर कीजिए। और अगर चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मैं आप लोगों को छोटी से छोटी जानकारी दे सकूं। तो लीजिए हमारा पानी बनकर तैयार है। तो 1 गिलास पानी, इतना पानी आपको पीना है, वो भी दिन में 2 बार। जो ये लहसुन बचा है चाहे तो आप एक एक करके ऐसे खा सकते हैं, चाहे तो आप सब्ज़ी में डाल लीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।